हेलो किड्स। आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम। पिजन मीन्स कबूतर, पेंगुइन मीन्स पेंगुइन, कुक्कू मीन्स कोयल, आउल मीन्स उल्लू, कॉक मीन्स मुर्गा, पिजन पी आई जी ई ओ एन। पिजन मीन्स कबूतर, पेंगुइन पी ई एन जी यू आई एन। Penguin means penguin. Cuckoo, CUCKO. Cuckoo means koel. Owl, O W L. Owl means ullu. Cock, COCK. कॉक मीन्स मुर्गा। ये है बर्ड्स नेम। अगर किड्स आपको आज वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।